सियासत के अखाड़े का वो पहलवान जिसने बड़े बड़ों को चित कर दिया। पूर्वांचल का वो चेहरा जिसके एक इशारे पर गोंडा से अयोध्या तक का पहिया जाम हो जाता है। नाम बृजभूषण शरण सिंह। लेकिन इस बार मंच कोई राजनीतिक रैली का नहीं बल्कि कथा का है। मगर जब राजनीति और धर्म एक ही पंडाल में उतर आए तो वो आयोजन सिर्फ कथा का नहीं रहता बल्कि वो बन जाता है सियासी दंगल। कहते हैं पूर्वांचल की राजनीति कागजों से नहीं जमीन से चलती है। गोंडा के नंदनी नगर में जब कथा के मन से गूंजा दबदबा तो है, दबदबा तो रहेगा, तो ये सिर्फ एक संवाद, एक नारा नहीं बल्कि राजनीतिक ऐलान। गोंडा में सब कहते हैं ओ दबदबा था, दबदबा है, दबदबा रहेगा बोलते हैं, तो यहाँ इनका बाप बैठा है, इसका भी दबदबा था, दबदबा है और दबदबा रहेगा। कथावाचक सद्गुरु द्वितीश्वर जी महाराज के शब्दों पर बृजभूषण शरण सिंह की आंखें नम हो जाना ये कोई भावुकता नहीं, संघर्ष सत्ता की कहानी कहते हैं। कथा के बहाने बृजभूषण ने साफ कर दिया है कि उनका किला आज भी अजय और अभेद्य है। इस कथा में सिर्फ भक्त नहीं पहुंचे बल्कि पहुंचे वो नाम जो सत्ता की दिशा मोड़ने का दम रखते हैं। विवादों की आंधी पर वर्चस्व की जंग है। हालांकि ये राह कभी आसान नहीं रही। महिला पहलवानों का आरोप और फिर 2024 में टिकट काटने की पीड़ा पिछले कुछ साल बृजभूषण शरण सिंह के लिए कड़ी राजनीतिक परीक्षा रहे। लेकिन पूर्वांचल की सियासत का एक दस्तूर जो विवादों में टिक जाए वही सत्ता की दौड़ में आगे निकलता है। कथा के मंच से बोले गए हर शब्द अब उत्तर प्रदेश विधानसभा के चुनाव के आहट सुनाएंगे। 8 जनवरी को बृजभूषण सिंह का जन्मदिन था। लाखों की भीड़, फूलों की बारिश। सबसे बड़ा संदेश था जनाधार अब भी कायम है। इस आयोजन के जरिए बृजभूषण शरण सिंह ने एक बार साफ कर दिए, कोर वोटरों को फिर से जोड़ा गया है, विरोधियों को जमीनी ताकत दिखाई गई है। बृजभूषण शरण सिंह की ये कथा सिर्फ भजन या धार्मिक आयोजन नहीं, ये पूर्वांचल की राजनीति का एक सधा हुआ पावर प्ले है। विवाद उनके साथ रहे लेकिन जनता का समर्थन और संगठन की मौजूदगी उनकी ताकत का दूसरा पहलू है। अब देखना ये है क्या ये शक्ति प्रदर्शन लखनऊ की सत्ता तक उतनी ही जोरदार गूंज पैदा कर पाएगा। नजर बनी रहेगी इस पर। दबदबा तो था, दबदबा रहेगा। इस पर आपकी क्या राय हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। ऐसे तमाम अपडेट और खबरों के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए पल पल।